أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. السلام علیکم اسٹوڈنٹس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے کہ خیر و عافیت سے ہوں گے. اچھا جی، آج ہماری جو ہے وہ ڈیمو کلاس ہے ریزن کی. آج ہماری ڈیمو کلاس ہے ریزن کی، ٹھیک ہے؟ تو اس میں ہم لوگوں نے کیا کیا یوز کرنا ہے اس کورس کے اندر. آپ لوگوں کو مٹیریل کا انٹروڈکشن بھی دے دیا جائے گا تھوڑا سا، ٹھیک ہے؟ اور تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ہم بنائیں گے کیا کیا، صحیح ہے؟ تو ایک بات میں پہلے سے کلیئر کر دوں کہ میرے پاس کچھ چیزیں جو ہے وہ سولڈ ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں سے پھر میں آپ لوگوں کو وہ چیز نہیں دکھا پاؤں گی یہاں پر لائیو بالکل. جب وہ اس کی میں نے شوٹ وغیرہ کیا ہوا تھا، جو ریلز بنائی ہوئی ہیں، جو میں نے پکس بنائی ہوئی ہیں، وہ میں آپ لوگوں کو ضرور دکھا دوں گی، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ میں سکھاؤں گی کیا کیا، اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر چیز بتاؤں گی، صحیح ہے؟ تو پہلے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں اپنے مٹیریل سے تھوڑا سا، ٹھیک ہے؟ جس میں ہم اپنے پاس جو ہے وہ ایک رجسٹر بھی رکھ لیں گے تاکہ اس کے اندر ہم اپنا مٹیریل کا نام بھی لکھتے جائیں کہ کیا کیا یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پین میں اٹھا لیتی ہوں، پینسل اٹھا لیتی ہوں، کوئی مسئلہ نہیں. چلیں، فرسٹلی ہمارے پاس یوز ہوتا ہے ریزن، ٹھیک ہے؟ جس کو ایپوکسی بھی کہا جاتا ہے. تو یہ میں اپنی 1 kg ریزن ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور 500 gram ہوگا ہارڈنر، ٹھیک ہے؟ پہلی چیز تو یہ آئے گی ہمارے پاس، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ دیکھ لیں، ہمارے پاس ہوتا ہے 2:1 ratio کا ریزن، صحیح ہے؟ یہ بالکل پیک باٹل ہے. یہ میں نے آرڈرز وغیرہ دوسرے آئیں گے ان کے لیے میں نے دی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں 2:1 ratio لکھا ہوا ہے. اس چیز کی پہچان کس طریقے سے ہوتی ہے؟ آپ نے جب باڈل آپ لیں گے نا، تو پھر آپ دیکھیں گے اس کا سائز. اگر دونوں کا سائز سیم ہے، دونوں باڈلس کا سائز سیم ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 1:1 ratio ہے. اگر ان دونوں کا سیم سائز جو ہے وہ چھوٹا بڑا ہے، تو اس کا مطلب ہے 2:1 ratio ہے. آبویسلی یہ بات تو ہے کہ جو زیادہ بڑی بوتل ہوگی وہ جو ہے وہ ہوگی 2 ratio کی، اور چھوٹی بوتل کی 1:1 ratio کی، ٹھیک ہے؟ پہلی چیز تو ہمارے پاس ہو چکی ہے کلیئر، ٹھیک ہے؟ پھر دوسرا ہمارے پاس کیا آتا ہے، کچھ ڈسپوزیبل کپس، ٹھیک ہے؟ تو ہم یہاں پر لکھ دیتے ہیں کپس، ٹھیک ہے؟ اور آئس کریم اسٹکس، صحیح ہے؟ آئس کریم اسٹکس آ جائیں گی ہمارے پاس، کچھ ہمارے پاس ڈسپوزیبل اسپونز آ جائیں گی، ٹھیک ہے؟ اور یہ ماسک ہے، کچھ گلوز ہیں، یہ وہ سب کچھ، ٹھیک ہے؟ ان چیزوں کا بہت زیادہ ان چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت پڑے گی. تو تیسرے نمبر پہ ہم لکھ لیتے ہیں یہاں پر آئس کریم اسٹکس، ٹھیک ہے؟ اور چوتھے نمبر پہ ماسک. یہ جتنی چیزیں ماسک جو ہے وہ آپ کے پاس جو ہے وہ پریکاشنس کے لیے ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو بڑھتے ہیں ہم اپنے آگے مٹیریل کی طرف، جس میں سے ہمیں چاہیے ہوگا کچھ میکا پاؤڈرز. یہاں پہ میں نے کچھ کلرز آپ لوگ کو دکھا رہی ہوں، تو یہ ہے میکا پاؤڈرز، ٹھیک ہے؟ ہمیں کلرز کے لیے جو ہے وہ یہ چاہیے ہوں گے جو ہم لوگ اپنے کلر مکسنگ کریں گے. کچھ ہمیں چاہیے ہوں گے یہ پگمنٹس، ٹھیک ہے؟ دیکھیں اس ٹائپ کے پگمنٹس ہوتے ہیں، یہ پگمنٹس چاہیے ہوں گے. تو ہم ساتھ ساتھ لکھ بھی لیتے ہیں اپنا میکا پاؤڈر. 6 نمبر پہ ہے پگمنٹس، صحیح ہے؟ پھر ہمیں چاہیے کچھ گلیٹرز، ٹھیک ہے؟ تو یہ میرے پاس جو ہے وہ ایک ہے باکس، جس کے اندر 5 سے 6 میرے خیال سے ہوں گی، کتنے میں نے کاؤنٹ بھی نہیں کیا. ہاں، 6 گلیٹرز ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ بھی اس ٹائپ کے گلیٹرز لے سکتے ہیں، چاہے تو وہ جو ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی سی باٹلز، بچپن میں بھی لیتے ہوں گے جس کو ہم لوگ ڈسکو کہتے تھے، تو وہ والی بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں. اچھا، یہ چیزیں، یہ جو گلیٹر ہے نا، یہ آپ لوگ کے پاس جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ یہ ہو، پگمنٹس ہے ضروری نہیں ہے کہ یہ ہو، لیکن میک اپ پاؤڈر ہونا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ میک اپ پاؤڈر لازمی لیں. پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے گولڈ لیف، ٹھیک ہے؟ جس کو ہم فوائلس بھی کہتے ہیں، گولڈ لیف کہتے ہیں، سلور لیف کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ چیز ہوتی ہے ہمارے پاس، ایک یہ چیز آ جاتی ہے، اس سے بھی ہم لوگوں کو کام ہوگا، تو آپ لوگ کو اس کی بھی ضرورت پڑے گی، ٹھیک ہے؟ تو جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ بھی میں بتا دوں گی، اور جو نہیں ہیں وہ بھی، ٹھیک ہے؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ
इन चीजों से ना बस आपका रेजिन में ये काम होगा कि बस वो वाली मिसाल दूंगी कि जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, तो जितना आप इसके अंदर चीजें डालते जाएंगे उतनी ये जो है वो खूबसूरत होंगी। ठीक है, तो अब हमारे पास आ जाती है कुछ पेंट्स की बात ना। ठीक है, पेंट्स की जहाँ तक अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास जो है वो मार्कर्स भी होते हैं। ठीक है, ये मार्कर्स हैं, तो ये किस लिए होते हैं, जब हम लोग मिसाल के तौर पर ये कोई कोस्टर बनाते हैं ना, ये देखें, ये कोस्टर होता है जो हम लोग पानी का गिलास अगर हम लोग रखते हैं उसके, या तो उसके नीचे रखेंगे या फिर उसको ढांपेंगे इस तरीके से पानी के गिलास को। ठीक है, तो कोस्टर जो है वो उसके लिए हमें चाहिए होगा इसके किनारों पे लगाने के लिए। ठीक है, जब कोस्टर हमारा बन जाएगा तो उसके किनारे जो है वो इसकी एजेस को हम किस चीज़ से पेंट करेंगे, या तो इन मार्कर्स के साथ पेंट करेंगे या फिर ये पेंट्स मिलते हैं इनके साथ पेंट करेंगे। ठीक है, तो अब आप लोग जो है वो, मैं आप लोग को दोनों चीज़ें लिख के दे रही हूँ, अब आपकी मर्जी है आप लोग क्या क्या कर लेते हैं। ठीक है, आप लोग खुद भी नोट डाउन करें, मार्कर्स या फिर पेंट्स, खुद भी नोट डाउन करें। ठीक है, फिर हमारे पास आ जाती हैं, और क्या चीज़ आ जाती है हमारे पास, आ जाते हैं ये स्टोन्स। ठीक है, अच्छा मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता दूं कि इस कोर्स के अंदर मैंने रेडीमेड स्टोन्स भी जो जो बाहर से मंगाते हैं वो स्टोन्स भी मैंने यूज़ किए हैं, और जो मैंने घर में ये वाले बनाए हैं मैंने ये भी यूज़ किए हैं, और दोनों का फ़र्क भी बता दिया है कि किस तरीके से जो है वो बाहर के स्टोन्स के अंदर चमक नहीं होती इतनी ज़्यादा, और मैंने जो घर में बनाया है उसके अंदर कितनी चमक है, कितने प्यारे ये लग रहे हैं, आप लोग को वीडियो में भी नज़र आ ही रहा होगा। ठीक है, तो ये स्टोन्स थे, स्टोन्स के अंदर भी मैंने लिख लिए चीज़ सही है। और फिर हमारे पास आ जाती है क्या चीज़ आती है, एक मिनट मैं ज़रा ये जो सामान हमारा हो चुका है उसको साइड पे रख दूँ। फिर ये आते हैं हमारे पास चंक्स। ठीक है, अब ये देखें, ये आपको अलग अलग किस्म के चंक्स नज़र आएंगे, इसमें देखें ये कुछ अल्फाबेटिक अल्फाबेट्स हैं। ठीक है, ये देख सकते हैं आप लोग, ये चंक्स देख सकते हैं, सही है, ये देखें और भी कलर्स के हैं इस तरीके से, तो ये चंक्स मिलते हैं। ये भी वही बात है कि बस जितना गुड़ डालो उतना मीठा होगा, इनका भी यूज़ मैं करना सिखाऊंगी आप लोगों को कि किस तरीके से इनको यूज़ करते हैं। सही है, तो चंक्स हो गए 10 नंबर पे हमारे, बस हमारा मटेरियल कंप्लीट होने वाला है, उसके बाद फिर हम आपको बताएंगे कि क्या क्या बनाएंगे हम इस कोर्स में। ठीक है, फिर हमारे पास आते हैं बीड्स। ठीक है, बीड्स भी ये प्लस के, इसके साथ जो है वो मैं प्लस कर देते हैं हम लोग, चंक्स के साथ ही प्लस कर देते हैं। सही है, फिर चौथे नंबर पे हमारे पास आता है, मतलब उसके बाद हमारे पास आते हैं ये रिंग। ठीक है, ये जंप रिंग होते हैं, ये हुक्स होते हैं, और ये हमारे पास होते हैं की रिंग। तो ये सब कुछ हमें चाहिए होगा इस कोर्स को बनाने के लिए, जो कीचेन बनाने में काम आती हैं चीज़ें, तो आप लोगों को ये सब भी लेना है। ठीक है, चाहे तो इसका स्क्रीन शॉट ले लें। फिर है हमारे पास ये क्रश ग्लास। क्रश ग्लास भी आप लोगों को, यानी कि अभी देखें ये तो आप लोग की चॉइस के ऊपर है ना, कि मैंने जहाँ पर गोल्ड लीव यूज़ किया है, या फिर जहाँ पर मैंने फ्लावर्स यूज़ किए हैं, या फिर जहाँ पर मैंने स्टोन्स यूज़ किए हैं, तो आप लोग वहाँ पर अगर उसके बजाय क्रश ग्लास भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ये तो कंपोजिशन आप लोग कर सकते हैं, कंपोजिशन करना भी मैं सिखाऊंगी इंशाल्लाह, इस वो किस तरीके से होगा वो भी मैं बता देती हूँ। फिर हमारे पास आ जाता है मटेरियल में एक और क्या चीज़, पॉकेट स्केल। ठीक है, ये पॉकेट स्केल बहुत ज़रूरी होता है, एक ये छोटा स्केल है जिससे हम लोग वेट अपना जो है वो मेजर कर सकेंगे अपने रेजिन का। ठीक है, तो इसमें जो है वो एक बड़ा स्केल भी आता है, आप लोग चाहे तो वो भी ले सकते हैं जब अपने बड़े पैमाने पे काम करेंगे, तो कोई मसला नहीं, आप लोग की अपनी मर्ज़ी है ये। तो अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को यही कहूँगी कि ये वाला लें जब नया नया काम कर रहे हैं, या फिर चाहते हैं कि एक ही दफ़ा खर्चा करें तो फिर बड़ा वाला ले लें, कोई मसला नहीं। तो ये पॉकेट स्केल होगा, इसको भी हम लिख लेते हैं। फिर हमारे पास आ जाती हैं ये कुछ नंबर्स जो हमें चाहिए होंगे। ठीक है, कुछ हमारे पास आ जाते हैं ये एक्रेलिक से बने हुए नंबर्स जो हम लोग अपनी क्लॉक्स के अंदर लगाएंगे। ये डायल है, ठीक है, नंबर डायल है जो हम लोग अपने क्लॉक में लगाएंगे। सही है, ये भी हमें चाहिए होगा। फिर हमें क्या चाहिए होगा, एक मिनट यहाँ पर मैं लिख लेती हूँ, डायल और नंबर। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग इस कोर्स को सीखने के लिए सारा का सारा सामान मंगा लें, क्लॉक जो है वो 3 टाइप की बनाई जाएंगी। ठीक है, उसमें से कोई एक क्लॉक भी अगर आप बना लेंगे तो भी आप लोगों को सर्टिफिकेट मिल जाएगा। मेरे कोर्सेज के अंदर ये रूल होता है कि जब स्टूडेंट्स अपना काम अच्छे तरीके से सबमिट करवाते हैं तो ही उनको सर्टिफिकेट मिलता है। तो इस चीज़ को अच्छे तरीके से जहन में बिठा लें कि मेरे कोर्सेज के अंदर यही रूल होता है
क्योंकि मैं फिर क्योंकि मेरे से तो ऐसा बहुत ज़्यादा हो चुका है कि कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो पेंटिंग के कोर्सेज करते हैं तो वो सही तरीके से सीखते हैं नहीं, कोर्स के अंदर काम सबमिट करवाते हैं नहीं, उनको गलतियों का सही से पता नहीं चलता, उनको एक्सपीरियंस उनके किसी चीज़ के साथ भी नहीं हो पाता, तो फिर वो आगे किसी एकेडमी में काम कराना स्टार्ट कर देते हैं, जो कि दूसरे स्टूडेंट्स के लिए ये चीज़ यानी कि गलत साबित होती है। ठीक है, जब एक और ड्यूरेशन के अंदर अंदर आप काम सबमिट करवाएंगे तो बहुत अच्छी बात होगी। सही है, बाकी ये है कि ग्रुप आप लोग बाकी जो है वो, हाँ जो ये हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे स्टिकर्स के ऊपर, ठीक है, तो हम लोगों को कुछ स्टिकर्स भी चाहिए होंगे, इसको हम कहते हैं विनेल। ठीक है, विनेल, एक मिनट वो मैं आप लोग को दिखाती हूँ किधर है, बस इस तरह का बिस्मिल्लाह ही है वो लिखा हुआ है। ठीक है, वो जो ये जो हम लोग बुक मार्क पे लगाते हैं ये वो वाला है। सही है, तो हमें विनेल्स चाहिए होते हैं, स्टिकर्स चाहिए होते हैं, ये भी हमें यूज़ में करना सिखाऊंगी इस कोर्स के अंदर। सही है, फिर हमारे पास आता है ये टॉर्च, टॉर्च लाइट। ठीक है, तो क्या कहते हैं इसको, लाइटर, टॉर्च लाइटर, हाँ ठीक है, तो ये भी हमें चाहिए होगा। हम लोग इससे अपने जो है वो बबल्स वगैरह रिमूव करते हैं, थोड़ा सा मिक्सिंग में भी इसके अंदर काम आता है, इसको यूज़ करते हैं। ठीक है, अब हमारी क्या चीज़ रह गई है, तकरीबन सारी चीज़ें, हाँ एक्रेलिक पेंट्स। ठीक है, अच्छा ये एक्रेलिक ट्यूब्स होती हैं, आप लोगों ने ये ले लेनी है। मैंने आप लोगों को जो है वो प्राइमरी कलर्स बताए, प्राइमरी कलर्स कौन कौन से होते हैं, रेड, ठीक है, ब्लू और येलो और ब्लैक एंड वाइट, ये पांच कलर्स आप लोगों ने ले लेने हैं, इससे भी हम आप लोगों को जो है वो कलर्स का सिखाएंगे। अच्छा, कलर्स के ऊपर जहाँ तक बात आती है, तो जितने भी हम लोग मेकअप पाउडर यूज़ कर रहे हैं, पिगमेंट्स यूज़ कर रहे हैं, एक्रेलिक पेंट्स यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें मैं आप लोगों को कलर मिक्सिंग एंड कलर थ्योरी की क्लास दूंगी। ठीक है, जिससे क्या होगा कि आप लोगों की प्राइमरी कलर से आप लोग जो है वो बहुत सारे कलर्स बना सकते हैं। सही है, तो आप लोग को इस क्लास का देने का मकसद ये है कि मेरे कोर्सेज में मैंने देखा है कि मैंने जिनसे भी कोर्सेज किया है, तो मतलब आर्ट एंड क्राफ्ट के कोर्स में ना मेरे मेरे मुताबिक ये चीज़ होनी चाहिए कि स्टूडेंट्स जो है वो जब एक कलर्स के साथ खेल रहे हैं तो उनको कलर थ्योरी और कलर मिक्सिंग का पता होना चाहिए। जब उनको कलर मिक्सिंग, कलर थ्योरी का पता ही नहीं होगा तो फिर वो कैसे कलर्स के साथ खेल सकेंगे, उनको खेलना ही नहीं आएगा। मतलब एक मतलब ये इंजॉय करने का काम है ना, और जब इसके तरह एक्सपीरियंस ही नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो आप लोगों को पांच कलर्स के साथ मैं 23 कलर बनाना सिखाऊंगी, 23 कलर्स बनाना सिखाऊंगी मैं कलर मिक्सिंग और कलर थ्योरी में, तो इस चीज़ को आप लोग जो है वो अच्छे से दिमाग में बिठा लें कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होती है किसी भी आर्ट एंड क्राफ्ट कोर्स के लिए। ठीक है, फिर हमारे पास आ जाती है, जैसे कि मैंने बताया कि किस तरीके से आप लोग कंपोज करेंगे, कि आपकी कौन सी चीज़ कहाँ होनी चाहिए। अभी मैं अगर यहाँ पर मैं किचन की मिसाल दूँ, ये हार्ट की, तो अगर मैं इसको कंपोज करना चाहूँ तो यहाँ पर अगर मैं इसके डालूँ ग्लिटर्स, ठीक है, नहीं सॉरी, गोल्ड फॉइल, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जगह मैं एक्रेलिक पेंट डालूँ और इसकी नीचे जगह पे मैं डालूँ गोल्ड फॉइल, तो ये क्या हो गया, कंपोज करना हो गया। अब ये कंपोज कैसे है, ये यूँ करके ये जा रहा है डिज़ाइन इसका, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे पैटर्न। तो आप लोगों को इस कोर्स के लिए पैटर्न की क्लास भी दी जाएगी, ये दो क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पैटर्न की क्लास इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोगों को जब रेजिन का कोर्स करवाया जाता है, तो मैंने देखा है, मैंने जहाँ से कोर्स किया मुझे पैटर्न की क्लास नहीं मिली। क्यों झूठ मैं बोलूँ, हम लोगों को कंपोज करना नहीं सिखाया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरा इतना तजुर्बा है, मैं इतना सीख चुकी हूँ कि मुझे पता है कौन से कोर्स में क्या चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो फिर पैटर्न की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ से क्या होता है कि आप कंपोज कर पाते हैं, आपको हमेशा कॉपी वर्क करने की ज़रूरत नहीं होती, आप किसी भी इंस्टाग्राम से या फिर किसी टिकटॉक से आप देख के फिर कॉपी नहीं करते। ठीक है, आप फिर क्या करते हो, अपने दिमाग से डिज़ाइन बनाते हो। अगर आपको आपके क्लाइंट ने रेफरेंस पिक्चर दी है तो फिर आप जो है वो उसको थोड़ा सा हट के भी बना सकते हो, या फिर उस अगर वो उनकी डिमांड है कि भाई हाँ यही सेम एज इट इज़ चाहिए, फिर आपकी अपनी मजबूरी है, वो तो ज़ाहिर सी बात है। ठीक है, तो इसलिए कंपोज करने के लिए पैटर्न की क्लास बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। सही है, तो ये हमारा मटेरियल है, फिर हम आ जाते हैं अपने उसके ऊपर, मोल्ड्स के ऊपर। ठीक है, हमें मोल्ड्स कौन कौन से जो है वो इस कोर्स के लिए चाहिए होंगे और कौन से बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। ठीक है, अच्छा जी, पहले हम बात कर लेते हैं किचन के ऊपर, क्योंकि हमारा कोर्स स्टार्ट ही किचन के ऊपर हो रहा है, तो ये अल्फ़ाबेटिक मोल्ड्स होते हैं, आप लोग ये ले लीजिएगा। सही है, और साथ में आप लोग छोटे मोल्ड का एक, छोटे अल्फ़ाबेट्स का एक मोल्ड ले लीजिएगा। ठीक है, इसकी वजह ये है कि जब हम अपनी किचन बनाते हैं सिर्फ और सिर्फ अल्फ़ाबेट उसमें डालें, तो फिर वो किचन, तकरीबन आज देखें मई है 2024,
तो आज का अगर मैं रेट बताऊं तो सिर्फ और सिर्फ अल्फाबेट के यहाँ पर मिलेंगे आपको 350 या फिर 370-380 लगा लें, ठीक है, इतने प्राइस होंगे। अगर आप उसके साथ ये वाला अल्फाबेट सेम एज इट इज़ अगर आपने एन बनाया तो आप इसका एन बना दें साथ में, तो वो क्या होगा, इसकी वर्थ थोड़ी सी बढ़ जाएगी, इसकी कीमत थोड़ी सी बढ़ जाएगी। अगर आप इसके साथ ये थोड़ा ज्वेलरी मोड खरीद लें, ठीक है, और इसके साथ आप ये थोड़ी सी कोई एक चीज़ मून बना लें, हार्ट बना लें, आप लोग जो है वो ओवल शेप, कोई भी लीव शेप, कोई इस तरीके से शेप्स और ऐड कर दें, तो इसकी वर्थ और बढ़ जाएगी। और साथ में अगर आप इस तरीके से इररेगुलर पैटर्न्स के जो है वो ले सकते हैं मोल्ड, जिसमें से ये बिल्कुल सर्कल शेप है और ये इररेगुलर है और एक ही हार्ट है, ठीक है, अगर आप लोग इसको भी ऐड कर देंगे अपनी की चेन में तो फिर इसकी वर्थ पूरी 1000 तक जा सकती है, ठीक है। तो ये सब कुछ आप लोगों को यूज़ करना सिखाया जाएगा, सही है। तो ये हमारा की चेन के ऊपर बात हो गई। फिर हाँ अच्छा, की चेन जो है वो आप लोग को दो से हाँ दो किस्म की सिखाई जाएगी, एक पैटर्न की और एक जो है वो थोड़े अलग, ठीक है। फिर इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर, नहीं तीन टाइप की सिखाई जाएगी, एक आपको एक्रेलिक पेंट्स के साथ सिखाई जाएगी, एक आप लोग को ट्रांसपेरेंट सिखाई जाएगी जिसमें बीड्स वगैरह ये वो सब कुछ डाल के, और एक आप लोग को पैटर्न के साथ सिखाई जाएगी। अच्छा जी, तो एक और की चेन जो आप लोग को सिखाई जाएगी वो होगी ये वाली, ठीक है, इररेगुलर पैटर्न, जिसके अंदर मैं आप लोगों को रोज़ यूज़ करना सिखाऊंगी। अच्छा, एक और हम लोगों ने लिस्ट में अपना लिखा नहीं, आप लोग अपनी लिस्ट के अंदर लिखें रोज़, ठीक है, रोज़ यूज़ करना भी सिखाऊंगी, किस तरीके से हम रोज़ जो है वो अपने इसमें किचन वगैरह कुछ भी हो, कोई भी चीज़ हो उसमें डाल सकते हैं, प्रिजर्व कर सकते हैं। और साथ ही साथ एक और क्लास होगी, और वो क्लास कौन सी होगी, वो क्लास होगी रोज़ पेटल्स को किस तरीके से हम ड्राई कर सकते हैं, ठीक है। मैंने ये रोज़ पेटल्स घर में ड्राई किए हैं और मैं आप लोग को बताऊंगी कि एक क्विक ड्राई प्रोसेस कैसा होता है, ठीक है, आप लोगों को एक ये चीज़ सिखाई जाएगी साथ में। तो फ्लावर्स का भी इंट्रोडक्शन हो गया, फ्लावर्स के भी आप लोग जो है वो मटेरियल के अंदर लिख दें नंबर के साथ कि कौन से नंबर पे फ्लावर आ रहा है। तो फिर इसमें कीचेन में जो है आप लोग को फ्लावर्स को प्रिजर्व करना सिखाया जाएगा, साथ ही साथ इसको इन स्टिकर्स को साथ में लगाना सिखाया जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग एक कोस्टर सीखेंगे जिसमें हम वेब डिज़ाइन सीखेंगे, वेब डिज़ाइन कौन सा होता है, वो होता है एक मकड़ी के जाले जैसा, ठीक है, तो वो डिज़ाइन हम बनाना आपको सिखाएंगे इसमें कोस्टर के अंदर। फिर एक और चीज़ हमारे पास क्या आ जाएगी, वो होगी कुरान पाक की रहल, ठीक है, तो हमने कुरान पाक की रहल बनानी है। मैं आप मेरे पास ये चीज़ पड़ी हुई है, ये मैं आप लोग को दिखा देती हूँ सामने, क्योंकि ये सोल्ड नहीं हुई, ये देखें, और ये होते हैं विनेल्स, ठीक है, ये आप लोग देख लें, ये मैंने इसके अंदर प्रिजर्व किया हुआ है इस विनेल को। तो ये जो है दो रहल हैं, ठीक है, और इसकी साइड पर आप देख लें मार्कर, इसी तरीके से हम लोग अपने एजेस को मार्कर लगा करते हैं, ठीक है, अपने रेजिन प्रोडक्ट्स के। फिर हमारे अब अच्छा इसको सेट करके भी दिखा देती हूँ मैं, ये देखिए ये हमारी रहल है और ये इसके ऊपर मैंने रखा है रजिस्टर, ठीक है, इस तरीके से कुरान पाक रख सकते हैं, ये रजिस्टर काफ़ी हैवी है, ये रहल भी जो है वो छोटे साइज़ की है, आप लोग चाहे तो इसका मोल्ड बड़ा साइज़ भी ले सकते हैं, ये आप लोगों की अपनी मर्जी है। फिर हमारे पास आता है कैंडल पॉट, ठीक है, ये देखें, ये कैंडल मैंने कोर्स में बनाना सिखाई है, ये आप लोग देख सकते हैं ये कितनी, इसमें मैंने टू लेयर्स बनाना सिखाए हैं कि किस तरीके से जो है वो कैंडल बना सकते हैं हम, और इसमें मैं कैंडल को जो है वो डालना भी सिखाऊंगी इंशाल्लाह। तो ये है हमारे पास कैंडल का मोल्ड, देख लें अच्छे तरीके से, ये चाहिए होगा हमें, हमारे पास है फिर पेन का मोल्ड, ठीक है, हमें पेन भी बनाना सिखाया जाएगा, पेन जो है वो आजकल की चेंज के साथ जो है वो लड़कियां पेन भी बनवा रही हैं और अपनी फ्रेंड्स को जो है वो गिफ्ट करती हैं पेन के साथ, की चेन के साथ, या फिर डायरी बनवाती हैं रेजिन की। तो ये पेन का मोल्ड है, ये भी आप लोगों को इसमें भी पेन बनाना सिखाया जाएगा, ठीक है। और एक और चीज़ है, वो है मेजरिंग कप, ठीक है, ये मेजरिंग कप है, इससे क्या फ़ायदा होता है, फ़ायदा ये होता है कि हमारे पास जो है वो अलग अलग हम लोग को जब कलर्स बनाने होते हैं मेकअप पाउडर के साथ या पिगमेंट्स के साथ या फिर एक्रेलिक पेंट्स के साथ, तो फिर हम लोग जो है वो कप का यूज़ करते हैं, डिस्पोजेबल कप्स का यूज़ करते हैं। अगर आप बार बार नहीं लेना चाहते हैं इसको, तो आप लोग जो है वो मेजरिंग कप ले सकते हैं, सिलिकॉन मोल्ड, ठीक है, मेजरिंग कप, तो आप लोग ये भी ले सकते हैं, इससे भी जो है आसानी से साफ़ हो जाता है सब कुछ, बस ये है कि थोड़ी सी मेहनत होती, ज़्यादा नहीं, बस ये होता है कि आपके पास जो है वो थोड़ी बचत हो जाती है आपके मोल्ड की, डिस्पोजेबल कप्स की, ठीक है। फिर अच्छा, एक और चीज़ हमारे पास क्या सिखाई जाएगी, वो होगी घड़ी, तीन घड़ियां हम बनाना सिखाएंगे, थ्री टाइप्स ऑफ क्लॉक,
ठीक है। फर्स्ट टाइप जो है वो होगी, मैं आपको दिखा देती हूँ कौन सी होगी। जैसा कि मैंने बताया कि कुछ चीज़ें जो है वो सोल्ड हो चुकी हैं, तो उसमें से मैं आपको अभी दिखा देती हूँ, एक सेकेंड। ये देखें, ये हमारे पास है वो घड़ी, ठीक है। ये देखें, ये वाली घड़ी मैंने बनाना सिखाई है कोर्स के अंदर, अच्छी तरीके से देख लें। ये घड़ी जो है वो बनाना सिखाऊंगी मैं आप लोगों को, इरेगुलर पैटर्न्स की, जिसके अंदर मार्बल इफेक्ट बनाना सिखाया जाएगा। ये जो इफेक्ट्स होते हैं, ये वाले जो इफेक्ट्स होते हैं, ये मार्बल इफेक्ट्स होते हैं, ये जो ये गोल्डन कलर के आप लोग को नज़र आ रहे हैं, ठीक है। ये देखें, तो ये है जो हमने बनाना सिखाना है। और इसके अलावा मैं आप लोग को बताती हूँ क्या था, की चेन्स थी एक जो है वो, जिसमें हमने फ्लावर्स जो बनाए हैं वो वाली की चेन है, वो मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। इसमें हमने फ्लावर्स के जो पेटल्स हैं वो प्रिजर्व किए हैं, ठीक है। और ये फ्लावर्स के पेटल्स जो हैं वो ये मैंने खुद ड्राई किए हैं, आप लोग देख लें अच्छे तरीके से। ठीक है, ये होगा। और ये रहल तो आप लोगों ने देख लिए। और इसके अलावा हमारे पास था जी घड़ी जो थी, वो मैं आप लोग को जो बनाना बता रही थी कि हम वो भी बनाएंगे। तो एक तो मैंने आप लोग को दिखा दी मार्बल इफेक्ट वाली, ठीक है। और एक होगी आई बॉल इफेक्ट, ठीक है। आंखों के अंदर जो हमारा मतलब गोल काला सा जो होता है, गोल आंख होती है हमारी, ये बनाना सिखाऊंगी, इसका इफेक्ट बनाना सिखाऊंगी, वो भी बहुत खूबसूरत लगता है। फिर तीसरे नंबर पर जो हमारी घड़ी होगी वो होगी सी इफेक्ट, यानी कि समंदरी लहरों का इफेक्ट होगा, ठीक है। ये कंप्लीट नहीं है, ठीक है, आप लोग देख लें। इसमें मैंने मिट्टी वगैरह डाली है, सीपियाँ लगाई हैं, और ये बहुत पक्का काम है, हिलेगा भी नहीं जगह से। ये देखें, मैं जोर लगा रही हूँ, नहीं हिल रहा बिल्कुल भी, ठीक है। और ये लहरें वगैरह बनाई हैं, और ये काफ़ी बड़ी घड़ी है जो कि कैमरे में भी नहीं आ रही है। तो जब ये बन जाएगी इंशाल्लाह, आप लोग कोर्स में खुद ही देखेंगे। ये मैंने ब्लैक कलर की इसलिए दी है क्योंकि जो है वो ऑर्डर ही ब्लैक कलर का आया था, वरना आप लोग चाहे तो ब्लू कलर भी यूज़ कर सकते हैं, कलर्स जो है वो मिक्स करके, जो समंदर का कलर होता है वो भी बना सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो इसके अंदर सिखाया जाएगा, मैंने आप लोगों को क्या क्या बता दिया, की चेन्स बता दी हैं, पेन बता दिया है, कैंडल पॉट्स बता दी हैं, रहल बता दी है, क्लॉक्स बता दी हैं, और साथ में एक और क्या चीज़ थी, हाँ ये कैंडल पॉट का जो है वो हम लोगों ने कंक्रीट पॉट भी बनाना सिखाऊंगी मैं, जो कि प्लास्टर ऑफ पेरिस और कुछ चीज़ें मिक्स करके बनता है, ठीक है। वो एक इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए एक गिफ्ट क्लास होगी, ठीक है। जो लोग इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे उनके लिए एक गिफ्ट क्लास होगी। आजकल आप लोगों ने देखा होगा कि कैंडल मेकिंग का बिजनेस कितना ज़्यादा जो है वो ट्रेंड में चल रहा है, हर कोई जो है वो कैंडल मेकिंग काम कर रहा है, ठीक है, ऑर्डर पे लेते हैं कैंडल्स बनाने के लिए। तो अच्छा, जिन जो लोग लड़कियां शौकीन होती हैं कि हम भी अपने घर में बनाएं, तो वो कॉन्क्रीट पॉट लें और इसके अंदर जो है वो मोमबत्ती को पिघला कर, यानी कि कैंडल वैक्स को पिघला कर उसके अंदर डाल सकती हैं, ठीक है। जैसे मैंने इसके अंदर डाला, ये देखें, ऐसे आप लोग पिघला के डाल सकती हैं और इसको बना अपने घर में लगा सकती हैं जब दिल चाहे। बहुत प्यारा लगता है, एस्थेटिक से लुक लगता है, ठीक है। तो हमारा इंट्रोडक्शन था वो यहीं पर ही ख़त्म हो गया। जो जो मैंने बनाना सिखाना था वो भी मैंने आप लोग को बता दिया है। एक लास्ट चीज़ रहती है, और वो ज़रूरी नहीं है इतनी ज़्यादा, लेकिन फिर भी मैं आप लोग को बता देती हूँ। ये एक तो ये गैस फिलर है ना, जो हम लोगों ने जो है वो अपना टॉर्च लाइटर जो दिखाया था, इसके साथ का फिलर है, ये फिलर भी लाजमी होगा। ये ब्लो ड्रायर, ठीक है। ब्लो ड्रायर जो है वो अगर आप लोग के पास हो तो कोई अच्छी बात है, नहीं भी हो तो भी कोई मसला नहीं, आप लोग जो है वो स्ट्रॉ यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। जिनके पास ब्लो ड्रायर नहीं है वो स्ट्रॉ यूज़ कर लें। बाकी ये कि अगर आप लोग का किसी भी हवाले से कोई क्वेश्चन हो तो बताइएगा, इंशाल्लाह उसको हल करने की कोशिश किए करेंगे हम, ठीक है। अपनी क्लास को यहीं पर ही ख़त्म करते हैं, डेमो क्लास हमारी यहीं पर ही एंड हो गई है। जो भी क्वेश्चन हो फिर पूछ सकते हैं। फिर बहुत सारा ख्याल रखिएगा अपना, और मिलते हैं फिर कोर्स के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।